दोस्तों, क्या आप जानते हैं ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड क्यों प्रोड्यूस करते हैं? ये बात आप में से ज्यादातर लोगों को नहीं मालूम होगी। सबसे मेन कारण है जब एक अल्टरनेटिंग करंट ट्रांसफार्मर के कॉइल से फ्लो होती है तो यह ट्रांसफार्मर की कोर में एक चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण करती है। ये चुंबकीय क्षेत्र आयरन कोर को फिजिकल रूप से थोड़ा एक्सपेंशन और सिकुड़ने का कारण बनता है। यह एक्सपेंशन और कंट्रैक्शन ऐसी करंट की आवृत्ति के आधार पर होता है। आमतौर फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज होती है। ये डिपेंड करता है कि कौन से कंट्री है। कोर के बार बार फैलने और सिकुड़ने यानी कि एक्सपेंशन और कंट्रैक्शन से कंपन उत्पन्न होता है, जिसके परिणाम स्वरूप ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड उत्पन्न होती है।